हेलो मिस्टर राघव, प्लीज पिक अप द कॉल। राघव भाई, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। देख लीजिए, किसी ने आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किया है राघव जी। आपकी फ़ोन की रिंग बज रही है। आप किस काम में व्यस्त हैं राघव जी? कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए। मिस्टर राघव, प्लीज पिक अप द कॉल। आप जहाँ भी कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। हेलो मिस्टर राघव, प्लीज पिक अप द कॉल। जितना जल्द हो सके अपना फ़ोन उठाइए और बात कीजिए। प्लीज राघव, प्लीज पिक अप द